Good morning, students. Today we are going to discuss about anatomy of thyroid and parathyroid gland. It will be discussed in two video lectures, and in today's video lecture, that is part one of thyroid and parathyroid gland, we will discuss thyroid gland exclusively. Okay, so let's begin with the anatomy of thyroid gland. Now, what is thyroid gland? I know that you have already discussed about the endocrine system in physiology, and knowing endocrine system in physiology, you must know, or you should know, that thyroid gland is an endocrine gland, and this endocrine gland is situated in the lower part of the neck. Yes, in the lower part of the front end sides of neck, सामने की तरफ और साइड्स में देखो, एक्सटेंड कर रहा है पूरा ये लोब्स और स्थमस, ये अभी पार्ट्स आगे डिस्कस करेंगे. सो अगर सिचुएशन का बात करें तो इन फ्रंट ऑफ द नेक एंड इवन कवरिंग द साइड्स ऑफ द नेक, इन द लोअर पार्ट ऑफ द नेक इज द सिचुएटेड द थायराइड ग्लैंड. एंड थायराइड ग्लैंड का अगर टाइप ऑफ ग्लैंड का बात करें तो एंडोक्राइन ग्लैंड है, टोटली एंडोक्राइन ग्लैंड है. एंड क्योंकि ग्लैंड्स आप क्लासीफाई करते हैं एंडोक्राइन, एक्सोक्राइन, मिक्सड ग्लैंड्स, सो इन केस ऑफ थायराइड ग्लैंड इट इज टोटली एंडोक्राइन ग्लैंड, जो कि आप जानते हैं कि T3 एंड T4 जो है वो सिक्रीट करता है. आपने ऑलरेडी फिजियोलॉजी में सारा चीज़ें डिस्कस कर रखा है. सो टू मार्क्स में अगर डिफाइन करने के लिए आता है व्हाट इज थायराइड ग्लैंड, देन यू हैव टू राइट दैट थायराइड ग्लैंड इज एन एंडोक्राइन ग्लैंड व्हिच इज सिचुएटेड इन द लोअर पार्ट ऑफ द फ्रंट एंड साइड्स ऑफ नेक, which regulates the basal metabolic rate, BMR जिसे कहते हैं, which regulates the basal metabolic rate, which stimulates the physical as well as mental growth or psychic as well as somatic growth, and it also plays a very important role in calcium metabolism along with the parathyroid gland. So पूरा ये जो मैंने definition बोला ऐसा define करना है 2 marks में. And जो मैंने कैल्शियम मेटाबॉलिज्म का बात किया उसके रेगुलेशन का, सो कैल्शियम मेटाबॉलिज्म में पैराथायराइड ग्लैंड का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, उसके साथ साथ थायराइड ग्लैंड बोथ विल प्ले एन इम्पॉर्टेंट रोल इन रेगुलेशन ऑफ कैल्शियम मेटाबॉलिज्म. नाउ टॉकिंग अबाउट सिचुएशन और डायमेंशन ऑफ थायराइड ग्लैंड, सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल टॉक अबाउट द सिचुएशन और लोकेशन ऑफ थायराइड ग्लैंड. सो एज यू कैन सी इन दिस फिगर, thyroid gland is basically extending, अगर vertebral level की बात करें तो from C5 to T1, yes, okay, in this figure you can easily trace that thyroid gland, this is the upper pole or apex of the thyroid gland, apex of the lobe of the thyroid gland, and it is extending, and this is the base. So from the apex to the base, this thyroid gland is extending at the vertebral level of C5 to T1, C5, C6, C7 and T1. And talking about lobes extension, if we talk about the extension of lobes only, then apart from the vertebral level, you can also define the extension of lobe or situation of lobe in relation to the tracheal rings and the cartilage, the thyroid cartilage, the cricoid cartilage and the tracheal rings. So each lobe, the right and the left lobe, so each lobe is extending from the middle of this thyroid cartilage, this is thyroid cartilage, and from the middle of it, so each lobe is extending from the middle of this thyroid cartilage till the fourth or fifth tracheal ring, okay, till the fourth or fifth tracheal ring. So extension of lobe should be defined if you want to define extension of lobes in vertebral level, so then you have to write that the lobes of the thyroid gland or the whole of the thyroid gland is extending or is situated against the vertebral level C5 to T1. And if you want to define it in relation of the cartilage and tracheal rings, then you have to define that lobes, especially lobes, will be extending from the middle of the thyroid cartilage till the fourth or fifth tracheal ring. Talking about this isthmus, which is joining the two parts of this thyroid gland, these are called the lobes. This is the lobe, these two, the right and left lobe,
अगर पार्ट्स का बात करें थायराइड ग्लैंड के, तो इट हैज़ टू लोब्स, द राइट एंड द लेफ्ट लोब, देन इट हैज़ एन इस्थमस विच जॉइंस दीज टू लोब, यस दिस इज द इस्थमस विच जॉइंस दीज टू लोब्स, देर इज वन मोर लोब कॉल्ड एज पिरामिडल लोब, देर इज समटाइम वन मोर लोब दैट इज कॉल्ड एज पिरामिडल लोब विच इज फाउंड विच प्रोजेक्ट्स बेसिकली फ्रॉम द इस्थमस और समटाइम्स फ्रॉम एनी वन ऑफ द लोब्स. एंड वन मोर स्ट्रक्चर यू कैन रिमेंबर इज दैट द लिवेटर ग्लैंडुले थायरॉयडे. द लिवेटर ग्लैंडुले थायरॉयडे और लिवेटर ऑफ द थायरॉयड ग्लैंड इज अ फाइबरस और फाइब्रोमस्क्यूलर ग्लैंड विच बेसिकली डिसेंड डाउनवर्ड्स फ्रॉम दिस हायोइड बोन, फ्रॉम द इन्फीरियर बॉर्डर ऑफ द हायोइड बोन, इट डिसेंड डाउनवर्ड्स एंड गॉट अटैच टू द पिरामिडल लोब ऑफ द थायरॉयड ग्लैंड. सो दीज आर द पार्ट्स ऑफ थायरॉयड ग्लैंड. And we are discussing about situation and dimension. So talking about the situation or extent, now isthmus is extending. This is the first tracheal. This is the cricoid cartilage, and this is the first tracheal ring here. इसके पीछे जो है यहाँ पे दिख नहीं रहा है. सो हियर इज द फर्स्ट ट्रेकियल रिंग एंड फ्रॉम द सेकेंड ट्रेकियल रिंग टू द फोर्थ ट्रेकियल रिंग बेसिकली दिस इस्थमस एक्सटेंड्स. सो इस्थमस इज एक्सटेंडिंग फ्रॉम द सेकेंड टू द फोर्थ ट्रेकियल रिंग. सो दिस इज ऑल अबाउट द सिचुएशन और लोकेशन ऑफ थायराइड ग्लैंड. नाउ टॉकिंग अबाउट डायमेंशन, सो थायराइड ग्लैंड, टॉकिंग अबाउट द डायमेंशन ऑफ लोब्स फर्स्ट. सो फर्स्टली लोब्स के डायमेंशन का बात करेंगे तो 3D में डायमेंशन डिफाइंड है, दैट इज लेंथ इनटू ब्रेथ इनटू विथ, एंड दैट विल बी 5 सेंटीमीटर्स लेंथ, 5 सेंटीमीटर्स ऑफ लेंथ, देन ब्रेथ ऑफ थिकनेस इज ऑफ 2.5 ब्रेथ इज ऑफ 2.5 सेंटीमीटर, एंड देन विथ इज ऑफ 2.5 सेंटीमीटर्स अगेन. सो इफ यू हैव टू डिफाइन द डायमेंशंस ऑफ लोब, देन यू हैव टू राइट दैट LBW मीन्स लेंथ ब्रेथ एंड विथ is 5 centimeters into 2.5 centimeters into 2.5 centimeters. And talking about the dimension of isthmus, so it will be around 1.2 centimeters into 1.2 centimeters. Its length and breadth, its length and breadth is approximately 1.2 centimeters into 1.2 centimeters. And the weight of this thyroid gland is approximately 25 grams in generally both sexes, but in females thyroid gland is larger as compared to males. Females mein larger rehta thyroid gland, aur abhi jab third year mein aap aaoge aur gynecology and obstetrics padhoge, then you will come to know that during pregnancy and menstruation this thyroid gland further increases in size in females. सो एज कम्पेयर टू मेल्स साइज जो है वो ज़्यादा है फीमेल्स में जनरली भी, एंड इन केस ऑफ मेंसुरेशन और ड्यूरिंग मेंसुरेशन और ड्यूरिंग प्रेगनेंसी दिस थायराइड ग्लैंड विल इंक्रीज इन साइज. नाउ टॉकिंग अबाउट कैप्सूल्स ऑफ थायराइड ग्लैंड, सो थायराइड ग्लैंड हैज टू कैप्सूल, द ट्रू कैप्सूल एंड द फॉल्स कैप्सूल. ओके, नाउ ट्रू कैप्सूल इज नथिंग but the condensed connective tissue of the gland. The condensed, this green line is showing the true capsule of thyroid gland, which is nothing but the condensed connective tissue of the thyroid gland. And false capsule is derived, this brown one, this false capsule is derived from the pretracheal layer of the सर्वाइकल, डीप सर्वाइकल फेशिया. हमने पोस्टीरियर ट्रायंगल ऑफ द नेक में डीप सर्वाइकल फेशिया का बात किया था, तो उसमें मैंने लेयर्स बताए थे. तो प्री ट्रेकियल लेयर की अपन ने डिस्कशन किया था. सो द प्री ट्रेकियल लेयर विल गिव ओरिजिन टू दिस फॉल्स कैप्सूल, और दिस फॉल्स कैप्सूल इज बेसिकली डिराइव्ड फ्रॉम द प्री ट्रेकियल लेयर ऑफ डीप सर्वाइकल फेशिया. And this false capsule, this is basically thin in it is very thin along the posterior border of the thyroid gland. Posterior border पे lobes के, thyroid gland के lobes पे posterior border पे ये thin रहता है काफ़ी, but it is thick on the inner surface of the gland. अगर अंदर medial side of the बात करें, medial side या medial surface of the gland की बात करें, तो वहाँ पर वो thick हो जाता है. यहाँ posterior lobe पर तो काफ़ी thin है, लेकिन मीडियल साइड में काफ़ी थिक हो जाता है. एंड
इनर सरफेस पे ही जहाँ वो थिक हो रहा है वहाँ पे एक और सस्पेंसरी लिगामेंट ऑफ बेरी फॉर्म करता है। देर इज अ सस्पेंसरी लिगामेंट ऑफ बेरी फॉर्म्ड बाय दिस फॉल्स कैप्स्यूल ऑफ थायराइड ग्लैंड विच कनेक्ट्स दिस थायराइड ग्लैंड और लोब ऑफ थायराइड ग्लैंड टू द क्रिकॉइड कार्टिलेज। सो दिस लिगामेंट ऑफ बेरी और सस्पेंसरी लिगामेंट ऑफ बेरी विल ज्वाइन विल सस्पेंड द लोब्स ऑफ थायराइड ग्लैंड टू द क्रिकॉइड कार्टिलेज एंड दिस लिगामेंट ऑफ बेरी इज फॉर्म्ड बाय द फॉल्स कैप्स्यूल ओनली। ओके, सो कैप्स्यूल्स का ध्यान रखना। अच्छा, वेनस प्लेक्सस का भी एक इंपॉर्टेंट बात और है कि देर इज अ डेंस वेनस प्लेक्सस। देखो इस फिगर में दिखा रखा है यहाँ भी ये, दिस इज अ वेन्स सॉरी दिस इज अ डेंस वेनस प्लेक्सस विच इज फाउंड डीप टू दिस ट्रू कैप्स्यूल, द ग्रीन वन। यस, सो यू कैन सी दिस वेनस प्लेक्सस इज डीप टू द ट्रू कैप्सूल ऑफ थायराइड ग्लैंड। सो इन केस ऑफ सर्जिकल रिमूवल ऑफ थायराइड ग्लैंड दैट इज थायरॉयडेक्टमी, वो हम बाद में क्लिनिकल्स में डिटेल में डिस्कस करेंगे। सो इन एनी केस ऑफ सर्जरी और सर्जिकल रिमूवल ऑफ थायराइड ग्लैंड इट शुड बी रिमूव्ड विद द ट्रू कैप्सूल, बिकॉज अगर ट्रू कैप्सूल के साथ जो है वो रिमूव नहीं करेंगे तो वो जो ये प्लेक्सिस है दैट विल लेड टू वेरी सीवियर हेमरेज। सो टू अवॉइड दैट सीवियर हेमरेज थायराइड ग्लैंड विल बी एक्साइज्ड आउट ऑफ द बॉडी कंप्लीटली विद इट्स ट्रू कैप्सूल। एंड प्रोस्टेट ग्लैंड ऑलरेडी हमने डिस्कस किया है एबडोमन में, सॉरी पेल्विस में, एबडोमन एंड पेल्विस में। तो पेल्विस में बेसिकली जब हमने प्रोस्टेट ग्लैंड पढ़ा था जस्ट एट द बेस ऑफ द यूरिनरी ब्लैडर मेल्स में, तो वहाँ पे भी हमने कैप्स्यूल ऑफ द प्रोस्टेट ग्लैंड जब हम स्टडी कर रहे थे तो ये वेनस प्लेक्सिस का बात किया था। बट इन कंपेरिजन टू द थायराइड ग्लैंड जो प्रोस्टेट में वेनस प्लेक्सिस है दैट रिसाइड्स इन बिटवीन द फॉल्स एंड द ट्रू कैप्स्यूल, दोनों कैप्स्यूल के बीच में प्रोस्टेट ग्लैंड में वेनस प्लेक्सस जो है वो रिसाइड करता है। इसी वजह से ड्यूरिंग प्रोस्टेटेक्टॉमी, जब प्रोस्टेटेक्टॉमी करते हैं तो वहाँ पे आप दोनों कैप्सूल्स को छोड़ देते हैं, दोनों कैप्सूल्स को छोड़ते हैं। बट इन केस ऑफ थायराइड ग्लैंड वाइल रिमूविंग वाइल एक्साइजिंग ऑफ द थायराइड ग्लैंड यू हैव टू रिमूव द ट्रू कैप्सूल ऑल्सो और एल्स वेरी सीवियर हेमरेज विल हैपन एंड पेशेंट मे बिकम कोमाटोज और मे गॉट इन टू हाइपोवोल्मिक शॉक। नाउ टॉकिंग अबाउट एक्सटर्नल फीचर्स ऑफ द थायराइड ग्लैंड, सो एक्सटर्नल फीचर्स विल बी डिस्कस्ड सेपरेटली फॉर लोब्स एंड इस्थमस। फॉर लोब्स द ईच लोब इफ यू कैन सी इट इज बेसिकली कॉनिकल इन शेप। यस, यू कैन सी लोब इज कॉनिकल इन शेप एंड ईच लोब हैज़ एन एपेक्स विच इज डायरेक्टेड अपवर्ड्स एंड अ बेस विच इज डायरेक्टेड डाउनवर्ड्स। ओके, एन एपेक्स डायरेक्टिंग अपवर्ड्स, अ बेस डायरेक्टेड डाउनवर्ड्स। नाउ इन बिटवीन दिस एपेक्स एंड बेस वी हैव थ्री सरफेसेस, द आउटर वन द सुपरफिशियल सरफेस और द लेटरल सरफेस। द फर्स्ट वन इज द आउटर और द सुपरफिशियल और द लेटरल सरफेस। द सेकेंड वन इज द मीडियल सरफेस which is in relation to the trachea. Yes, which is in contact to the trachea, the medial surface. And the third one is the posterolateral surface. Okay, so there are three surfaces of each lobe, the lateral or the superficial surface, the medial surface and the posterolateral surface. And there are two borders, the anterior border. Yes, the anterior, this is the anterior border and this is the posterior border, which basically divides or separates the medial surface from the posterior surface or posterior lateral surface. So lobe has an apex, it has a base, and it has two borders, the anterior border and the posterior border, and three surfaces, the lateral surface, the medial surface and the posterior lateral surface. Now talking about external features of isthmus has two surfaces, the anterior surface, yes, this one, the anterior surface and the posterior surface which is in contact with the tracheal rings or trachea, and two borders, the superior border and the inferior border. And this isthmus is
नथिंग बट द जंक्शन ऑफ दीज टू लोब्स और जॉइनिंग द जो स्ट्रक्चर द पोर्शन ऑफ द थायराइड ग्लैंड विच जॉइन्स द टू लोब्स द राइट एंड द लेफ्ट लोब इज कॉल्ड स्थमस. इट हैज़ टू बॉर्डर्स द सुपीरियर बॉर्डर एंड द इंफीरियर बॉर्डर एंड टू सर्फेसिस द एंटीरियर सर्फेस एंड द पोस्टीरियर सर्फेस विच इज इन रिलेशन टू द वॉट विच इज इन कॉन्टैक्ट टू द ट्रेकिया. नाउ लेट्स स्टार्ट डिफाइनिंग रिलेशंस of thyroid gland by in sequence of its structures. जो भी हमने external features पढ़े उसी के compare उसी के relations हम अब define करते हैं एक करके. So talk first of all defining the relations of apex. This is the apex of the thyroid gland and you can clearly see in this figure that we have already discussed that apex is directing upwards and the apex is limited basically by the attachment of the sternothyroid muscle to the oblique line of this thyroid cartilage. So thyroid cartilage के oblique line पे हमने पढ़ा था sternothyroid muscle का insertion attachment. So उस वो जो attachment है उस attachment वही attachment limit करता है इस apex को कि और superiorly ये apex जो है वो नहीं grow करता या reside करता. And इन रिलेशंस का अगर बात करें तो देयर इज वन आर्टरी एंड वन नर्व विच इज इन रिलेशन टू दिस एपेक्स ऑफ थायराइड ग्लैंड. दैट इज द सुपीरियर थायराइड आर्टरी. दिस इज द सुपीरियर थायराइड आर्टरी एंड दिस इज द एक्सटर्नल लेरिंजियल नर्व. सो रिलेशन ऑफ एपेक्स इफ यू हैव टू राइट द रिलेशन ऑफ एपेक्स यू हैव टू राइट दैट सुपीरियर थायराइड आर्टरी एंड एक्सटर्नल लेरिंजियल नर्व विल बी इन रिलेशन of the apex of the lobe of thyroid gland. Both side हम relations जो भी define कर रहे हैं दोनों तरफ के लिए define कर रहे हैं. Okay, now relation talking about relation of the base. So base जो है वो हमें already हमने पढ़ा कि वो fourth या fifth tracheal ring तक extend करता है. So the base of thyroid gland is basically extends till the fourth tracheal ring or the fifth tracheal ring and it is in relation to the to one artery as well as one nerve, the inferior thyroid artery and the recurrent laryngeal nerve. So this is the recurrent laryngeal nerve. Yes, this is the base of the thyroid gland, this is the recurrent laryngeal nerve and this is the inferior thyroid artery. So inferior thyroid artery and recurrent laryngeal nerve will be in relation of the base of lobes of thyroid gland. Now talking about relations of surface of thyroid gland. So we have studied that there are three surfaces, the lateral or the superficial surface, then the medial surface and then the posterolateral surface. So firstly the relation of the lateral surface or the superficial surface. So yahan pe dekh rahe ho aap ki jo bhi relations hai muscles ke hain. Okay, so the lateral or superficial surface, basically this surface you can see in this transverse section clearly that it is basically convex in shape. Yes, so this lateral surface is convex in shape and it is covered by the sternohyoid muscle. This is sternohyoid, this is sternothyroid muscle, sternohyoid, sternothyoid, the omohyoid, basically superior belly of the omohyoid muscle and the anterior border of sternocleidomastoid. Okay, anterior border of sternocleidomastoid. So four muscles you have to remember in relation to the lateral surface of the thyroid gland: the sternohyoid, the sternothyoid, superior belly of the omohyoid and the anterior border of sternocleidomastoid. Now talking about relations of medial surface, so this is the medial surface. Yes, this is the medial surface and it is related to two tubes. यहाँ पे सब relation दो दो में define करेंगे हम. दो tubes का बात करेंगे, दो muscles का बात करेंगे relation में और दो ही nerves का बात करेंगे. इधर figure में कुछ कम labeled है but you have to remember there are two tubes, the trachea and the esophagus, two tubes which is in relation to the medial surface of the thyroid gland. Then we have two nerves, the recurrent laryngeal nerve, the recurrent laryngeal nerve and the external laryngeal nerve. Okay, the recurrent and the external laryngeal nerve. And we have two muscles, the inferior constrictor and the cricothyroid. The inferior constrictor and the cricothyroid. हमने हम already जब अभी हम discuss कर रहे थे
सिचुएशन डायमेंशन सॉरी रिलेशंस ऑफ द एपेक्स को, तो यहाँ पे देखो इस फिगर में देखेगा, जो मसल्स का बात कर रहा हूँ, इन्फीरियर कंस्ट्रक्टर, यस दिस इज द इन्फीरियर कंस्ट्रक्टर एंड दिस इज द क्रिकोथायरॉइड मसल, दीज टू मसल्स आर इन रिलेशन टू द मीडियल सरफेस ऑफ द थायराइड ग्लैंड. ओके फाइन. सो नाउ अगेन गोइंग बैक टू द रिलेशंस ऑफ द सरफेसेस. So medial surface has two tubes, the trachea and the esophagus. The trachea and the esophagus, the two nerves, the recurrent laryngeal as well as external laryngeal, and two muscles, the inferior constrictor and the cricothyroid. Now talking about relations of posterolateral surface. So posterolateral surface has or is in relation to the carotid sheath, which basically ओवरलैप्स द कॉमन कैरेटेड आर्टरी, इंटरलर जुगलर वेन एंड वेगस नर्व. तो हमने कैरेटेड शीथ को भी डिस्कस किया था पोस्टीरियर ट्रायंगल ऑफ नेक में. आई एम नॉट गोइंग इन डिटेल्स. सो कैरेटेड शीथ जो है वो रिलेशन में है किसके, पोस्टेरोलेटरल सरफेस ऑफ द थायराइड ग्लैंड के. रिलेशंस ऑफ बॉर्डर्स. सो बॉर्डर्स हमने कौन कौन से पढ़े, दो बॉर्डर्स पढ़े, द एंटीरियर बॉर्डर, यस, एंड द पोस्टीरियर बॉर्डर. सो एंटीरियर बॉर्डर और पोस्टीरियर बॉर्डर दो बॉर्डर्स पड़े. नाउ एंटीरियर बॉर्डर इज बेसिकली रिलेटेड टू द एंटीरियर डिविजन्स ऑफ द सुपीरियर थायराइड आर्टरी. दिस सुपीरियर थायराइड आर्टरी अभी ब्लड सप्लाई में भी डिटेल में पढ़ेंगे. सुपीरियर थायराइड आर्टरी ये अपर पोल पे जो है लोब के वहाँ पे डिवाइड होती है एंटीरियर डिवीजन और पोस्टीरियर डिवीजन में, एक एंटीरियर ब्रांच एक पोस्टीरियर ब्रांच. सो दिस एंटीरियर डिवीजन ऑफ द थायराइड आर्टरी इज बेसिकली इन रिलेशन टू दिस एंटीरियर बॉर्डर. देखो अलॉन्ग द कोर्स ऑफ एंटीरियर बॉर्डर ये एंटीरियर थायराइड एंटीरियर डिवीजन ऑफ द सुपीरियर थायराइड आर्टरी जो है वो रन करती है, रन इट विल रन डाउनवर्ड्स अलॉन्ग द पोस्ट एंटीरियर बॉर्डर ऑफ दिस थायराइड ग्लैंड. एंड पोस्टीरियर बॉर्डर का अगर बात करें, सो पोस्टीरियर बॉर्डर का जो रिलेशन है यहाँ देखो इस फिगर में, फर्स्ट ऑफ ऑल जो पोस्टीरियर बॉर्डर का रिलेशन है वो वेसल्स से बात कर लेते हैं. इट विल बी फ्रॉम द पोस्टीरियर डिवीजन ऑफ द सुपीरियर थायराइड आर्टरी. मैंने बताया ना यहाँ पे एंड लोब पे ऊपर सॉरी एपिक्स पे दिस सुपीरियर थायराइड आर्टरी इज डिवाइडिंग इनटू एंटीरियर डिवीजन पोस्टीरियर डिवीजन. सो द पोस्टीरियर बॉर्डर इज इन रिलेशन टू द पोस्टीरियर डिवीजन ऑफ द सुपीरियर थायराइड आर्टरी. देन द इन्फीरियर थायराइड आर्टरी, यस द इन्फीरियर थायराइड आर्टरी, द टू थायराइड सॉरी पैराथायराइड ग्लैंड्स, यस द टू पैराथायराइड ग्लैंड, द सुपीरियर वन एंड द इन्फीरियर वन, द टू पैराथायराइड ग्लैंड एंड द थोरासिक डक्ट जो कि इस फिगर में नहीं लेबल्ड है, ओन द लेफ्ट साइड ऑफ ओनली लेफ्ट साइड, मतलब लेफ्ट साइड में थोरासिक डक्ट जो है वो भी रिलेशन में है पोस्टीरियर बॉर्डर के. सो बेसिकली ओनली द लेफ्ट लोब, द पोस्टीरियर बॉर्डर ऑफ द लेफ्ट लोब इज इन रिलेशन टू द थोरासिक डक्ट. ओके नाउ टॉक वी विल डिफाइन रिलेशंस ऑफ इस्थमस ऑल्सो. सो इस्थमस का जो रिलेशन डिफाइन करेंगे वो एंटीरियर डिफाइन करेंगे, पोस्टीरियर डिफाइन करेंगे एंड बॉर्डर्स, दो सर्फेसेज और दो बॉर्डर्स पड़े थे तो वैसे ही डिफाइन करेंगे. सो एंटीरियरली और एंटीरियर रिलेशन ऑफ द इस्थमस हम जो डिफाइन कर रहे हैं, वी विल डिफाइन इट फ्रॉम विद इन आउटवर्ड्स, यानी अंदर से बाहर की तरफ अगर डिफाइन करते हैं. सो फर्स्टली द इस्थमस इज कवर्ड बाय द स्टर्नोथायरॉयड एंड स्टर्नोहायोइड मसल. यस स्टर्नोथायरॉयड एंड स्टर्नोहायोइड मसल, स्टर्नोथायरॉयड और स्टर्नोहायोइड मसल से कवर्ड है. देन इट इज कवर्ड बाय देन एंटीरियर जुगलर वेन, दिस इज द एंटीरियर जुगलर वेन एंड देन फाइनली इट इज कवर्ड बाय द फेशिया एंड स्किन. सो द इन स्टर्नोथायरॉयड एंड स्टर्नोहायोइड मसल, देन एनास्टोमस इज बेसिकली एंटीरियर जुगलर वेन्स, द टू एंटीरियर जुगलर वेन एंड लास्टली द फेशिया एंड द स्किन. ओके पोस्टीरियर रिलेशन ऑफ द इस्थमस इज वेरी इजी टू रिमेंबर. इस्थमस के पोस्टीरियर सरफेस पे रिलेशन जो है, जो एक्सटेंशन था वही रिलेशन है. यू कैन सी द फर्स्ट ट्रेकियल रिंग हेयर, यस द फर्स्ट ट्रेकियल रिंग एंड यू कैन सी द फिफ्थ ट्रेकियल रिंग हेयर. सो द सेकेंड टू फोर्थ ट्रेकियल रिंग इज बेसिकली इन रिलेशन टू द पोस्टीरियर सरफेस ऑफ द इस्थमस और पोस्टीरियर रिलेशन ऑफ द इस्थमस. सो इस्थमस का पोस्टीरियर रिलेशन में सेकेंड टू फोर्थ ट्रेकियल रिंग, जहाँ तक कि एक्सटेंशन में जो हमने पढ़ा था, सिचुएशन में जो हमने पढ़ा था, वही पोस्टीरियर रिलेशन में है इस्थमस के. ओके
नाउ टॉकिंग अबाउट रिलेशंस ऑफ बॉर्डर्स, सो सुपीरियर बॉर्डर्स ऑफ द स्थम, सुपीरियर बॉर्डर ऑफ द स्थमस इज इन रिलेशन टू द एनास्टोमोसिस बिटवीन द सुपीरियर थायराइड आर्टरी ऑफ बोथ राइट साइड एंड लेफ्ट साइड. ओके, सो राइट सुपीरियर थायराइड आर्टरी एंड लेफ्ट सुपीरियर थायराइड आर्टरी इज फॉर्मिंग एनास्टोमोसिस एट द सुपीरियर बॉर्डर ऑफ द स्थमस. एंड टॉकिंग अबाउट द रिलेशन ऑफ द इन्फीरियर बॉर्डर, सो द इन्फीरियर थायराइड वेन्स बेसिकली लिफ्ट द थायराइड ग्लैंड फ्रॉम दिस इन्फीरियर बॉर्डर ऑफ द इस्थमस. सो रिलेशंस ऑफ द इन्फीरियर बॉर्डर ऑफ द इस्थमस विल बी द इन्फीरियर थायराइड वेन्स. नाउ येस आर्टीरियल सप्लाई ऑफ द थायराइड ग्लैंड, सो आर्टीरियल सप्लाई ऑफ द थायराइड ग्लैंड इज बेसिकली डन बाय द सुपीरियर थायराइड आर्टरी एंड द इन्फीरियर थायराइड आर्टरी. दो मेजर आर्टरीज हैं, एक सुपीरियर थायराइड आर्टरी और एक इन्फीरियर थायराइड आर्टरी, जिससे बेसिकली ब्लड सप्लाई होता है मेजॉरिटी ऑफ द थायराइड ग्लैंड का मैक्सिमम पार्ट में. और इन अराउंड 2 to 3% ऑफ द सब्जेक्ट्स देर इज थायराइड IMA आर्टरी विच ऑल्सो सप्लाइज और विच ऑल्सो सप्लाइज द सम पार्ट ऑफ द थायराइड ग्लैंड, सम पार्ट ऑफ द स्थमस और सम पार्ट ऑफ द थायराइड ग्लैंड. और कभी कभी देर आर समथिंग सम एसेसरी थायराइड आर्टरीज विच बेसिकली अराइजेज फ्रॉम द ट्रेकियल और द इसोफेजियल आर्टरीज. तो ट्रेकियल और इसोफेजियल आर्टरीज से कुछ ब्रांचेस मिल जाते हैं कभी कभी, दैट आर कॉल्ड एज एसेसरी थायराइड आर्टरीज, वो भी कभी कभी सप्लाई करते हैं. नाउ सुपीरियर थायराइड आर्टरी का पहले बात करते हैं. सो सुपीरियर थायराइड आर्टरी इज द फर्स्ट एक्सटर्नल फर्स्ट ब्रांच or the first anterior branch of the external carotid artery. You can trace in this figure, this is external carotid artery, and you can see the first anterior branch of the external carotid artery is the superior thyroid artery. This superior thyroid artery is descending downwards, it will run downwards, and at the apex of the lobe of thyroid gland, it divides into basically the anterior branch and the posterior branch, okay? सो एंटीरियर पोस्टीरियर ब्रांच में ये यहाँ लोब पे डिवाइड करता है. एंड द एंटीरियर ब्रांच यू कैन सी इन दिस फिगर, इट डिसेंड्स डाउनवर्ड्स अलोंग द एंटीरियर बॉर्डर एंड द पोस्टीरियर ब्रांच डिसेंड्स डाउनवर्ड्स अलोंग द पोस्टीरियर बॉर्डर. द एंटीरियर ब्रांच विच इज डिसेंडिंग डाउनवर्ड्स अलोंग द एंटीरियर बॉर्डर, इट विल एनास्टोमोस विद द अदर साइड ऑफ द एंटीरियर ब्रांच ऑफ द सुपीरियर थायराइड आर्टरी एट द सुपीरियर बॉर्डर ऑफ द स्थमस. ओके, और द posterior branch of the posterior superior thyroid artery will be forming anastomosis with the ascending branch of the inferior thyroid artery at the posterior border near the superior parathyroid gland. ठीक है, तो superior thyroid artery और inferior thyroid artery ये दोनों ही देखो आपस में भी anastomosis form कर रही हैं. superior thyroid artery तो आपस में भी anastomosis form कर रही है और साथ ही साथ inferior thyroid artery के साथ भी एनास्टोमोसिस फॉर्म करेगी एट द पोस्टीरियर बॉर्डर नियर द सुपीरियर पैराथायराइड ग्लैंड. और ब्रांच किसका है सुपीरियर थायराइड आर्टरी, इट इज द ब्रांच ऑफ एक्सटर्नल कैरेटिड आर्टरी. नाउ इन्फीरियर थायराइड आर्टरी का अगर बात करें, सो इट इज अ डायरेक्ट ब्रांच ऑफ थायरो सर्वाइकल ट्रंक. येस द थायरो सर्वाइकल ट्रंक, सो इन्फीरियर थायराइड आर्टरीज यू कैन से इट इज अ कंटिन्यूएशन ऑफ थायरो सर्वाइकल ट्रंक. And this thyrocervical trunk originates from the right subclavian artery. This is right subclavian artery, and this is thyrocervical trunk, which is originating from the right subclavian artery, which gives branch as the inferior thyroid artery. And this inferior thyroid artery, it basically ascends upwards along the posterior border of the thyroid gland. और जब पैराथायराइड ग्लैंड का ब्लड सप्लाई डिफाइन करेंगे तब जो एनास्टोमोसिस फॉर्म हो रहा है बिटवीन द सुपीरियर थायराइड आर्टरी एंड द इन्फीरियर थायराइड आर्टरी उसके बारे में और डिटेल में हम डिस्कस करेंगे. ओके, अच्छा ऐसा भी देर इज दिस इन्फीरियर थायराइड आर्टरी इट बेसिकली डिवाइड्स इनटू 4 to 5 ग्लैंडुलर ब्रांचेस, छोटी छोटी 4-5 ग्लैंडुलर ब्रांचेस ये बेसिकली उसमें डिवाइड होती है. और दिस विल पियर्स द प्री ट्रेकियल लेयर ऑफ द डीप सर्वाइकल फेशिया and it will basically supplies different parts of the thyroid gland. And isi ka maine bataya ki it has one ascending branch which forms an anastomosis along the posterior border of the thyroid gland. aur wahi anastomosis se jo blood supply hai wo parathyroid gland ka blood supply hoga. thus anastomosis between the ascending branch of the inferior thyroid artery and the posterior branch of the
सुपीरियर थायराइड आर्टरी। थायराइड आईएमए आर्टरी का जो अपन ने बात किया था, तो इट इज नॉट कॉमन। और ये देखो इस फिगर में जैसे देख रहा है कि इट इज बेसिकली अराइजिंग फ्रॉम द ब्रेकियोसिफेलिक ट्रंक। दिस इज ब्रेकियोसिफेलिक ट्रंक एंड दिस थायराइड आईएमए आर्टरी इज अराइजिंग फ्रॉम दिस ब्रेकियोसिफेलिक ट्रंक, और समटाइम्स इट विल डायरेक्टली अराइज फ्रॉम द आर्च ऑफ द एओर्टा। और ये जो है वो 2 से 3% सब्जेक्ट्स में ही मिलता है। दैट मीन्स 100 अगर लोगों को या 100 कैडेवर को डिसेक्ट आउट करोगे तो इन 2 to 3 बॉडीज यू कैन फाइंड दिस थायराइड आई एम आई आर्टरी विच इज़ सप्लाइंग स्मॉल पार्ट ऑफ द थायराइड ग्लैंड। एंड अच्छा, इन्फीरियर थायराइड आर्टरी एंड सुपीरियर थायराइड आर्टरी का अगर बात करें कि कितना पोर्शन ऑफ थायराइड ग्लैंड को सप्लाई करता है, सो इन द सुपीरियर थायराइड आर्टरी बेसिकली सप्लाइज द अपर 1/3 ऑफ द लोब्स। अपर 1/3 ऑफ द लोब्स, अगर लोब्स को 3 पार्ट्स में डिवाइड करें, सो अपर 1/3 ऑफ द लोब्स, बोथ द लोब्स एंड अपर हाफ ऑफ द स्टमक्स, अपर हाफ ऑफ द स्टमक्स। एंड द इन्फीरियर थायराइड आर्टरी सप्लाइंग द लोअर 2/3 ऑफ द लोब्स एंड लोअर हाफ ऑफ द स्टमक्स। सो मेजर पार्ट और द मेजर ब्लड सप्लाई ऑफ थायराइड ग्लैंड इज द इन्फीरियर थायराइड आर्टरी फॉलोड बाय द सुपीरियर थायराइड आर्टरी, एंड इन सम केसेज ओनली स्मॉल पार्ट ऑफ द स्टमस और द थायराइड ग्लैंड इज सप्लाइड बाय द थायराइड आई एम ए आर्टरी। ओके, नाउ टॉकिंग अबाउट वेनस ड्रेनेज, सो ऑल द वेनस ब्लड विल बी ड्रेन फ्रॉम द थायराइड ग्लैंड इन टू द सुपीरियर थायराइड वेन, द मिडिल थायराइड वेन एंड द इन्फीरियर थायराइड वेन। इन सम सब्जेक्ट्स यू कैन ऑल्सो फाइंड अ फोर्थ थायराइड वेन, दैट इज ऑल्सो कॉल्ड द वेन ऑफ कोचर, विच बेसिकली इमर्जेस इन बिटवीन द मिडिल एंड द इन्फीरियर थायराइड वेन। यहाँ कहीं इधर बीच से ही इमर्ज होता है और बेसिकली इंटरनल जुगलर वेन में ही ड्रेन हो जाता है फाइनली। नाउ ज़्यादातर जो है जो भी ब्लड ड्रेन होगा वो सुपीरियर, मिडिल एंड इन्फीरियर थायराइड वेन्स के थ्रू ड्रेन होगा। द सुपीरियर थायराइड वेन विल ड्रेन इट इंटू फाइनली इंटू द इंटरनल जुगलर वेन। द मिडिल थायराइड वेन ऑल्सो ड्रेन्स इंटू द इंटरनल जुगलर वेन एकदम डायरेक्टली। देखो छोटा सा बस लोब्स के लेटरल सरफेस से जो है वो निकल के और सीधे ट्रिब्यूटरी जो है वो मिडिल इंटरनल जुगलर वेन में ड्रेन कर रहा है मिडिल थायराइड वेन। एंड इफ इन्फीरियर थायराइड वेन की अगर बात करें देन इट विल ड्रेनिंग इट इंटू द लेफ्ट ब्रेकियोसिफेलिक वेन। सो द वेनस ब्लड फ्रॉम द इन्फीरियर थायराइड वेन इज फाइनली ड्रेनिंग इंटू द लेफ्ट ब्रेकियोसिफेलिक वेन। सो ऑल द वेनस ब्लड इज ड्रेनिंग फाइनली इंटू द इंटरनल जुगुलर वेन एंड द लेफ्ट ब्रेकियोसिफेलिक वेन। ओके, लिम्फेटिक ड्रेनेज ऑफ थायराइड ग्लैंड इज ऑल्सो वेरी ईजी टू रिमेंबर। If it is divided, basically it is divided into two halves. The upper half of the thyroid gland is draining the lymph to the upper deep cervical nodes either directly. ये एरो से देखो बहुत फिगर अच्छा है, ऐसा फिगर आप एग्जाम में ड्रॉ कर सकते हो। मैंने ऐसा फिगर इसे ले लिया है, दैट इज़ ये डेमॉन्स्ट्रेशन है दैट यू हैव टू ड्रॉ सच फिगर्स, सच डायग्राम्स इन आंसर शीट्स। तो जो अपर हाफ की बात कर रहे थे, अपर हाफ ऑफ द थायराइड ग्लैंड इज ड्रेनिंग द लिम्फ इनटू द अपर डीप सर्वाइकल लिम्फ नोड्स आइदर डायरेक्टली और थ्रू द प्री लेरिंजियल लिम्फ नोड्स। तो प्री लेरिंजियल लिम्फ नोड्स के थ्रू या तो ड्रेन करेगा और या फिर डायरेक्टली ड्रेन करेगा, कहाँ, अपर डीप सर्वाइकल लिम्फ नोड्स में। लोअर हाफ ऑफ द लिम्फ ऑफ थायराइड ग्लैंड इज ड्रेनिंग इनटू द लोअर डीप सर्वाइकल लिम्फ नोड्स। सेम केस इज हियर, it will drain either directly into the lower deep cervical lymph node or the lymph will firstly drain into the pretracheal as well, the paratracheal as well as the pretracheal as well as the paratracheal lymph nodes. So this is the pretracheal and this is the paratracheal, para parallel, pre in front of. So pretracheal and paratracheal lymph nodes mein drain karega lymph pehle aur fir finally lower deep cervical lymph nodes mein drain karega ya fir directly bhi lower cervical lymph nodes mein लोअर डीप सर्वाइकल लिम्फ नोड्स में ड्रेन कर सकता है। सो फाइनल जो ड्रेनेज लिखना है, याद रखना है, दैट इज द अपर डीप सर्वाइकल लिम्फ नोड्स एंड लोअर डीप सर्वाइकल लिम्फ नोड्स डायरेक्टली भी ड्रेन करता है लिम्फ और थ्रू द प्री लेरिंजियल लिम्फ नोड्स एंड प्री ट्रेकियल एज वेल एज पेराट्रेकियल लिम्फ नोड्स के थ्रू भी ड्रेन करता है। नाउ नर्व सप्लाई ऑफ द थायराइड ग्लैंड दैट विल बी डन बेसिकली थ्रू द मिडिल सर्वाइकल गैंग्लियन।
जो नर्व फाइबर्स हैं वो मिडिल सर्वाइकल गैंग्लियन से ही मिलते हैं। ये जो फिगर है ये आपको नेक का नर्व सप्लाई बेसिकली दिखा रहा है। सो सुपीरियर नर्व सप्लाई ऑफ द नेक इज डन बेसिकली विद द हेल्प ऑफ थ्री सर्वाइकल गैंग्लियन, सुपीरियर सर्वाइकल गैंग्लियन, द मिडिल सर्वाइकल गैंग्लियन एंड द इंटीरियर सर्वाइकल गैंग्लियन। सो इन केस ऑफ थायराइड एंड पैराथायराइड ग्लैंड द नर्व फाइबर्स इज ओरिजिनेटेड फ्रॉम द मिडिल सर्वाइकल गैंग्लियन एंड इट विल डायरेक्टली गिव सम फाइबर्स टू दिस थायराइड ग्लैंड और समटाइम्स थ्रू द इन्फीरियर थायराइड प्लेक्सस। सो इन्फीरियर थायराइड प्लेक्सस जो है वहाँ मतलब एक प्लेक्सस फॉर्म होता है नर्व्स का बिलो एट द बेस नियर द बेस ऑफ द थायराइड ग्लैंड, सो दैट इज कॉल्ड एज इन्फीरियर थायराइड प्लेक्सस। सो थ्रू दैट प्लेक्सस समटाइम्स इट इनर्वेट्स द थायराइड ग्लैंड और डायरेक्टली सम नर्व्स इनर्वेट द थायराइड ग्लैंड फ्रॉम दिस मिडिल सर्वाइकल गैंग्लियन एंड दिस मिडिल सर्वाइकल गैंग्लियन इज एट द लेवल ऑफ रिक्वायर्ड कार्टिलेज बेसिकली। अच्छा ये तो सिर्फ थायराइड ग्लैंड का बात था, हम नर्व सप्लाई जो है जब हम पैराथायराइड ग्लैंड की बात करेंगे तो उसका सेपरेट बात करेंगे। पैराथायराइड ग्लैंड में भी नर्व सप्लाई आप देखोगे तो यही मिडिल सर्वाइकल और सुपीरियर सर्वाइकल गैंग्लियन से ही रहेंगे, बट वहाँ कैल्शियम कैल्शियम मेटाबॉलिज्म जो है वो कैल्शियम ब्लड कैल्शियम लेवल या सीरम कैल्शियम लेवल बहुत रिस्पॉन्सिबल है फंक्शंस ऑफ पैराथायराइड के लिए। तो नर्व जो है सिक्रीटो जनरली एंडोक्राइन ग्लैंड्स में एक्सोक्राइन ग्लैंड्स में सिक्रीटो मोटर फंक्शंस रखती हैं, तो ये भी जो नर्व फाइबर्स हैं सिक्रीटो मोटर हैं, बट हार्मोनल कंडीशंस यानी एंडोक्राइन फंक्शंस की अगर बात करें तो वहाँ कोई ना कोई स्टिमुलेटिंग हार्मोन्स जो कि सेंट्रल नर्वस सिस्टम से आप पढ़ते हैं कि वो लिबरेट होते हैं एंटीरियर पोस्टिफ्री पोस्टीरियर पिट्यूटरी से कुछ हार्मोन्स सिक्रीट होते हैं जो बेसिकली अदर ग्लैंड और एंडोक्राइन ग्लैंड्स ऑफ द बॉडी को जो है एक इनिशिएशन देते हैं बाकी हार्मोन जो है वो सिक्रीट करने के लिए। सो सिर्फ नर्व सप्लाई ही इंपॉर्टेंट नहीं है, फंक्शंस फंक्शन करने के लिए थायराइड ग्लैंड और पैराथायराइड ग्लैंड को ये हार्मोन लेवल्स भी और बॉडी का मेटाबॉलिज्म भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। सो दैट इज ऑल फॉर टुडे, वी विल कंटिन्यू विद द पार्ट टू ऑफ दिस थायराइड एंड पैराथायराइड ग्लैंड इन द नेक्स्ट वीडियो लेक्चर। टिल देन स्टे होम स्टे हेल्दी एंड टेक केयर।